www.attableek.com, The Reviver of Iman. رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وقال الله تبارك وتعالى إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وأن تصوم رمضان إلى آخر الرواية بزرگان محترم معزز بھائیو دوستو عزیزو نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب مدینہ المنورہ تشریف لائے تو سب سے پہلے آپ نے جس چیز کی فکر فرمائی وہ مسجد تھی۔ حضرت مدینہ المنورہ تشریف لائے تو سب سے پہلے آپ کا قیام ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر ہوا۔ آپ نے وہیں پر سامنے ایک جگہ تھی، اس جگہ کو آپ نے پسند فرمایا اور پوچھا کہ یہ کس کی زمین ہے، تو بتایا گیا کہ بنو نجار کے، ایک قبیلہ تھا بنو نجار، اس قبیلے کے یتیم بچوں کی زمین ہے۔ حضرت نے فرمایا کہ ان بچوں کو بلاؤ میرے پاس۔ بچوں سے حضرت نے گفتگو فرمائی کہ تمہاری یہ زمین مجھے مسجد کے لیے پسند ہے، اگر آپ لوگ مسجد کے لیے مجھے دیں۔ تو ان بچوں نے کہا کہ حضرت ہم وقف کرتے، مفت میں آپ کو دیتے۔ حضرت نے فرمایا کہ نہیں، مجھے مفت میں نہیں چاہیے، سامنون بحائتکم، مسجد کے پیسے لے لو، زمین کے پیسے لے لو۔ حضرت نے پیسے دیے، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا کہ پیسے دے۔ یہاں سے علماء نے بہت سارے مسئلے نکالے اس لفظ سے۔ ایک مسئلہ یہ نکالا کہ وقف کی زمین پر بھی مسجد بن سکتی ہے، حضرت نے نہ نہیں فرمایا۔ دوسرا مسئلہ یہ نکالا کہ خرید کر بھی مسجد بن سکتی ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خریدا۔ تیسرا مسئلہ علماء نے یہ نکالا کہ اگر یتیم بچے ہیں تو دین کے نام پر کسی یتیم یا بیوہ کی زمین کو ہڑپ نہیں کرنا چاہیے، یہ بہت اہم مسئلہ ہے۔ آج کل ہمارا حال یہ ہوتا ہے کہ ہم دین کے نام پر کسی یتیم کی زمین، بیوہ کی زمین ہم لے لیتے ہیں کہ بھئی ہمیں اس میں مدرسہ بنانا ہے، مسجد بنانا ہے، فلاں بنانا ہے۔ یہ غلط طریق ہے، اس لیے کہ جو بچے یتیم ہیں وہ خود ضرورت مند ہیں، جو عورتیں بیوہ ہیں وہ خود ضرورت مند ہیں، الا کہ ان کے حصے میں اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت کچھ دیا ہے اور وہ اپنی طرف سے وقف کرے تو اور مسئلہ ہے۔ حضرت نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان باتوں کا بڑا اہتمام فرمایا اور اپنی امت کو اس بات کی تعلیم دی ہے۔ یاد رکھیں، صرف نماز روزہ ہی دین نہیں ہے۔ لوگ جو یہ سمجھ لیتے ہیں کہ نماز روزہ ہی دین ہے، دین تو ایک بہت وسیع ہے۔ حضرت سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہیں، حجت الوداع میں بیمار ہو گئے، بہت شدید بیمار ہو گئے۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ مہاجر صحابہ میں سے، ہجرت کر کے مکہ المکرمہ سے مدینہ المنورہ گئے تھے۔ حضرت سعد کو فکر یہ ہوئی کہ اگر میری موت مکے میں ہو جاتی ہے تو میری ہجرت ختم ہو جائے گی۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب ان کے عیادت کے لیے پہنچے، بیمار پرسی کے لیے پہنچے، اب یہ ایک مستقل مضمون ہے کہ بیمار پرسی کے بھی آداب ہیں۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیمار پرسی کے بھی آداب بیان فرمائے ہیں کہ اگر کسی کی عیادت کے لیے جائیں تو بہت دیر نہ بیٹھیں، ایسی باتیں نہ کریں جس سے اس کو تکلیف ہو، بلکہ ایسی باتیں کریں جس سے اس کو خوشی ہو، اس کی بیماری میں اس کو ڈرائیں نہیں، امید دلائیں۔ حضرت
عیادت کے لیے تشریف لے گئے, فرمایا لا باس تطہر ان شاء اللہ, اللہ تعالیٰ تمہیں اچھا کر دے گا, پاک کر دے گا. تو ہمیں چاہیے کہ چاہے اس کی بیماری مہلک کیوں نہ ہو لیکن ہم اس کو امید دلائیں. روایتوں میں ہیں کہ کوئی دعا ہے تو بتا دے, کوئی دوا ہے تو بتا دے, اس کے ساتھ شفقت و پیار سے بات کرے, بہت دیر نہ بیٹھے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہاں بے تکلفی ہے اور ہمارے بیٹھنے سے اس کو راحت ملتی ہے تو بیٹھے. بعض مرتبہ بے تکلفی ہوتی ہے تو ہمارے بیٹھنے سے راحت ہوتی ہے تو پھر بیٹھے. امام غزالی نے احیاء میں لکھا ہے کہ بعض بیماریوں میں عیادت کے لیے نہ جائے. مثلا دانت کی بیماری کوئی ہے یا اندر کی بیماری کوئی ہے تو عیادت کے لیے نہ جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ بیچارہ خاموش رہنا چاہتا ہے, اس کو بولنا اچھا نہیں لگتا, اور ہم جب اس کی اس حالت میں عیادت کے لیے جائیں گے تو نقصان یہ ہوگا کہ اس غریب کو بولنا پڑے گا, تو ہم نے بجائے عیادت کے تکلیف پہنچائی. پھر فرمایا کہ آنکھوں کی کوئی بیماری ہے تو عیادت کے لیے نہ جائے, اس لیے کہ وہ آنکھ بند کر کے سونا چاہتا ہے اور ہماری وجہ سے اس کو آنکھ کھلی رکھنا پڑے گا, تو ہم نے اس کو تکلیف پہنچائی. کھجلی اور خارش یا بدن کی کوئی بیماری ہے تو عیادت کے لیے نہ جائے, اس لیے کہ اس کو کپڑے پہننا اچھا نہیں لگ رہا ہے, چونکہ بدن پر ایسی تکلیف ہے, ہماری وجہ سے اس کو کپڑا پہننا پڑے گا, تو ہم نے عیادت نہیں کی بلکہ اس کو تکلیف پہنچائی. تو یہ آداب ہے کسی کی عیادت کرنے کے بھی. ہماری زندگی میں ادب رہا ہی نہیں ہے, نہ ہمارے وہاں کسی کے ساتھ بات کرنے کا ادب ہے, نہ کسی کے وہاں دعوت کا ادب ہے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو دعوت کی اور وہ دعوت بھی ولیمے کی تھی. حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ولیمہ تھا اور سب سے بڑا ولیمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زینب کا فرمایا. باقی ولیمے جو ہوا کرتے تھے وہ چھوٹے سے تھے, کھجور پنیر سے کھلا دیا, کچھ حلوہ ولوہ بنا لیا اور یہ کھلا دیا, لیکن زینب کے ولیمے میں بکرا ذبح فرمایا. اور زینب وہ ذات ہیں کہ جن کے ساتھ نکاح اللہ نے آسمان پر کرایا تھا. زیدن وطرن زود نہ کہا, فرمایا کہ زید نے زینب کو چھوڑا یعنی طلاق ہو گئی ہے تو ہم آسمان پر تمہارا نکاح کر رہے ہیں. تو حضرت زینب سے نکاح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ تعالیٰ نے کرایا تھا. اور زینب جو نام ہے نا وہ بہت پیارا نام ہے. زینب زین و ابین سے, زین و ابین کا معنی ہوتا ہے باپ کی زینت, یعنی باپ کی پیار بھری زینت ہے, یہ باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. ہمارے حضرت ماں یوسف صاحب مطالعہ رحمۃ اللہ علیہ, اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو نور سے منور فرمائے, یہ اس میں بہت سارے لوگ برطانیہ سے آئے ہوئے ہیں, حضرت کا صرف برطانیہ پر نہیں بلکہ برطانیہ سے لے کر امریکہ تک بہت بڑا احسان ہے, اس لیے کہ حضرت نے برطانیہ کی زمین پر دارالعلوم دیوبند قائم فرمایا تھا. کوئی چھوٹی سی بات نہیں ہے, اور آپ کے اس مدرسے سے امریکہ تک کے فضلاء فارغ ہو کر کے دین کی خدمت کر رہے ہیں. تو حضرت وہاں میرے بچوں کے وہاں جب کینیڈا تشریف لے گئے تو میں نے کہا حضرت میرے بچوں کے گھر پہ بھی ذرا جانا, تو میری نواسی ہوئی تھی تو وہاں فون سے مجھے کہہ رہے ہیں کہ کیا نام, میں نے کہا زینب ہے, تو مجھے کہنے لگے کہ زینب کا معنی, میں نے کہا حضرت آپ ہی بتائیں, میں بڑوں کے سامنے بولنا اچھی بات نہیں ہوتی ہے. تو کہنے لگے زین و ابن باپ کی زینت, اور عربوں میں یہ نام بہت رکھا جاتا تھا, اسی لیے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی بڑی بیٹی کا نام زینب رکھا. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی جب مسئلہ پوچھنے پہنچی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور دروازے پر آواز دی تو حضرت نے پوچھا کون, فرمایا زینب, تو حضرت نے فرمایا ایو زیانیب, حدیث میں ہے لفظ کا ایو زیانیب, یعنی زینبیں تو بہت ہے تو کون سی زینب ہے,
तो फरमाया क्या इमरा तो अब्दुल्लाह इब्ने मसूद की मैं बीवी हूँ। मालूम होता है अरबों में ये नाम बहुत महबूब था, बहुत पसंदीदा था। तो हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का वलीमा हुआ और हज़रत ने सहाबा को दावत दी, सहाबा खा कर के रवाना हो गए। लेकिन तीन सहाबी वो हैं जो घर में बैठे बैठे बातें करते रहे। अब हज़रत बाहया इतने थे कि ये नहीं कह पा रहे थे कि जाओ। बहरहाल बहुत देर हो गई तो फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अनस से फरमाया कि चलो अनस हम दूसरी बीवी के वहाँ जरा मिल करके आ जाते हैं ताकि वो लोग इशारतन बात को समझ जाएं। तो फिर वो लोग भी रवाना हो गए। अल्लाह तआला शानहु ने इस पर मुस्तकिलन आयतें उतारी और फरमाया सिर्फ नबी के बाद में नहीं पूरी उम्मत को मसाइल बयान फरमाएं और उसके अंदर फरमाया कि जब तुम्हें कोई दावत दें तो वक्त से पहले मत जाओ, जिस वक्त तुम्हें बुलाया गया है उसी वक्त पर जाओ और जब तुम जाओ तो पहले इजाज़त लो और इजाज़त के बाद वहाँ जाओ और जब खाना खा लो तो खाना खाने के बाद बातें करते हुए बैठे न रहो। फ़ैज़ा तहीन तुम फ़न तशिर वला मुस्तानसीन अल हदीस इन ज़ालिकुम कान युदी नबी व यस्तहयी मिनकुम वल्लाहु ला यस्तहयी मिनल हक। फरमाया खाना खाने के बाद बैठे मत रहो, चले जाओ, इसलिए कि साहिब मकान को अपने काम हुआ करते हैं, उसके घर में औरतें हैं उनको खाना होता है, उनकी अपनी ज़रूरतें हुआ करती है, हमारी वजह से वो बेचारा परेशान हो जाएगा, इसलिए जहाँ खाना खा लिया कि फौरन रवाना हो जाओ। इतनी बेहतरीन शरीयत अल्लाह ने हमको अता फरमाई है और इतना खूबसूरत दीन हमको जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है कि हमें किसी के सामने भीख मांगने की ज़रूरत ही नहीं है। हमें वो उसूल बताए हैं, वो ज़िंदगी गुजारने का सलीका बताया। फरमाया किसी के घर पर जाओ तो पहले इजाज़त लो, अब उसके घर पर गए तो पहले सलाम से इजाज़त लो, वो कहें कि आ जाओ तो जाओ, और अगर वो यूँ कहें कि वापस हो जाओ तो बुरा न लगाओ, वापस चले जाओ। हो सकता है उसके घर में उस वक्त कोई परेशानी हो, कोई बीमार हो, किसी को कोई मसला हो। बाज़ मरतबा इंसान अपना राज खोलना नहीं चाहता है। वहीदा कीद लकुम उर्जिउ फर्जिउ, तुम चले जाओ, उसके दर पे बैठे मत रहो, जिद ना करो उसके दर पर। हो सकता है साहिब मकान को काम हो। वहीदा कीद लकुम उर्जिउ फर्जिउ हुआ सका लकुम, ये तुम्हारे लिए बहुत बेहतर बात होगी, ये तकवे की बात होगी। तो जब बुलाएं तब जाओ और जब ये कहें कि वापस चले जाओ तो वापस चले जाओ, बुरा ना लगाओ। कितनी खूबसूरत शरीयत अल्लाह ताला ने हमको अता फरमाई, कैसे बेहतरीन। यही उसूल फ़ोन के लिए कि बेवक्त किसी को फ़ोन ना करो। इन्हीं रिवायात से और आयात से जो हैं ये मसाइल निकलते हैं कि तुम बेवक्त किसी के वहाँ फ़ोन ना करो। हज़रत मौलाना तकी साहब उस्मानी दामन बरका तुम फरमाते हैं कि एक मरतबा रात 2 बजे मुझ पर फ़ोन आया। तो रात में उमूमन फ़ोन जो हुआ करते हैं वो ज़रूरत के होते हैं, इमरजेंसी के होते हैं। मौलाना कहते हैं मैंने फ़ोन उठाया तो एक साहब मुझको पूछने लगे कि हज़रत मैंने इस वक्त फ़ोन इसलिए किया है कि आया यजीद पर लानत करना जायज़ है या नहीं, इस मसले को पूछने के लिए मैंने आपको फ़ोन किया। तो हज़रत गुस्से में फरमा रहे हैं कि यजीद पर लानत बाद में करना, पहले तो ये बता कि इस वक्त फ़ोन क्यों किया। उसने कहा बस दोस्तों अहबाब बैठे हुए थे, ये बात चल पड़ी यजीद के वाक़े के सिलसिले में, तो मैंने कहा लाओ हज़रत को मसला पूछ लो। अब ये बेतुकी सी बात हुई कि आपने इस बेवक्त जो है आपने किसी के वहाँ फ़ोन कर लिया। हमारे हज़रत अकदस थानवी रहमतुल्लाह अलैह को किसी ने पूछा कि यजीद पर लानत करना कैसा है, तो हज़रत ने फरमाया कि अल्लाह कयामत में तुझको ये नहीं पूछेगा कि तूने यजीद पर लानत की थी या नहीं की थी, लेकिन ये ज़रूर पूछेगा कि तू मेरे नबी की सुन्नतें कितनी लेकर आया है। अपनी ज़िंदगी को सुन्नत पे लाया जाए, इताअत पर लाया जाए, फरमाबरदारी पर लाया जाए। तो हज़रत थानवी ने तो आगे ये भी फरमाया कि अगर अल्लाह तुझे पूछ ले कि तूने यजीद पर लानत की थी या नहीं की थी तो कह देना कि अशरफ अली ने बताया नहीं था, फिर मैं अल्लाह को जवाब दे दूँगा। हज़रत ये बताना चाह रहे हैं कि ये बेजा सवाल है, अबस सवाल है। ला तसलु अनशिया इन तुबदलकुम तसूकुम, ऐसे सवाल न किया करो। आजकल ऐसा माहौल बना हुआ है कि वो सवाल करते हैं जिसकी कोई ज़रूरत नहीं हुआ करती है, बिना वजह के सवाल।
खैर मैं तो ये कह रहा था कि हमारी शरीयत ने जो उसूल हमको दिए हैं वो बहुत बेहतरीन उसूल दिए हैं। ये खूबसूरत शरीयत हमको अता की है, हमें चाहिए कि इस शरीयत पर अमल करें। तो मैं तो बहुत दूर निकल गया, मैं कुछ शुरू में बात कहाँ से शुरू की थी मुझे याद भी नहीं। हाँ, हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वलीमे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत की और कुछ सहाबा बातें करते हुए बैठे रहे तो इन आयात का नुज़ूल हुआ। इससे उसूल बताए गए कि आप किसी के वहाँ दावत में जाओ तो कैसे जाओगे, कितनी देर बैठोगे। तो बीमार के उसूल हैं, इयादत के उसूल हैं, दावत के उसूल हैं, तमाम जगहों के उसूल हैं जो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए हैं। तो खैर मैं ये कह रहा था कि अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन बच्चों को पैसे दे दिए और फरमाया अपनी ज़मीन के पैसे ले लो। इससे मालूम होता है कि दीन के लिबास में किसी यतीम की ज़मीन नहीं लेना चाहिए, बेवा की ज़मीन नहीं लेना चाहिए, बल्कि वो तो ज़रूरतमंद है कि उनका तआवुन किया जाए। उस पर मुझे रिवायत याद आई कि साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बहुत बीमार पड़े हज्जतुल वदा में और हुज़ूर इयादत के लिए तशरीफ ले गए, फरमाया हजरत मुझे लगता है मैं मर जाऊँगा। पहली बात तो ये फरमाई, तो हजरत ने उसका जवाब दिया आप नहीं मरोगे। ये नबी अलैहिस्सलाम का मौजज़े कौलिया था, एक मौजज़े फ़ैलिया होता है, एक मौजज़े कौलिया होता है कि हज़रत ने अपनी ज़बान से कोई बात बयान फरमाई और फिर इसी तरह वाक़े हुआ, इसको कौली मौजज़ा कहा जाता है। तो ये हज़रत का कौली मौजज़ा था, जैसे आपने बहुत सारी पेशीन गोया बयान की है, ये कौली मौजज़ात है। फरमाया तुम मरोगे नहीं, बल्कि अल्लाह तुम्हारे ज़रिए से बहुत सो को इज़्ज़त देगा और बहुत सो को ज़लील करेगा। यानी जो दीन को मानेगा उसको इज्जत और जो दीन को नहीं मानेगा उसकी ज़िल्लती होगी। उसके बाद साथ ने फरमाया कि या रसूलल्लाह मेरे पास माल बहुत है और मैं चाहता हूँ, मेरी एक ही बेटी है तो मैं एक थर्ड वन थर्ड एक सुलुस अपनी बेटी को दे दूँ और दो सुलुस अल्लाह के रास्ते में वक़फ़ कर दूँ। तो हजरत ने फरमाया कि नहीं, ये नहीं, यानी मना कर दिया वक़फ़ करने से। हम जैसे बैठे होते तो शायद कहते माशाल्लाह माशाल्लाह बड़े दीनदार हैं आप तो, बहुत अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाले, चूँकि हमें खींचना है ना, ये खींचने वाला जो मिजाज है ना, अल्लाह माफ़ फरमाए कि हम दीन के नाम पर जो लोगों को खींचते हैं और हम ये भी नहीं देखते कि इसके पीछे इसके बच्चे क्या करेंगे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब इराक़ फ़तह फरमाया तो उस मौके पर हज़रत ने माल गनीमत तकसीम नहीं किया, बड़ा शोर हुआ। हज़रत अली अब्दुर्रहमान इब्न औफ वगैरह सहाबा कह रहे हैं कि हज़रत तकसीम कर दीजिए। हज़रत ने फरमाया, बुखारी शरीफ में है रिवायत, हज़रत ने फरमाया मुझे इस मुल्क वालों की गरीबी का खौफ ना होता तो मैं तकसीम कर देता, लेकिन अल्लाह ने तुम लोगों को तो बहुत दिया है, ये ज़मीन इस मुल्क वालों की है जो माल गनीमत में हमारे पास आई है, अगर मैंने तुम में तकसीम कर दिया तो तुम्हारी औलाद तो मालदार होती चली जा रही है और यहाँ के लोकल लोग गरीब हो जाएंगे। हज़रत अली ने जब ये दलील सुनी तो हज़रत अली ने फरमाया कि यकीनन अल्लाह ताला ने आपको मुफहम मिन अल्लाह बनाया है, जो फिरासत आपको अता फरमाई है। हज़रत अली ने उमर ने ऐलान कर दिया कि अपने दस्तावेजात लेकर आओ, इराक़ में ऐलान कर दिया कि दस्तावेजात लेकर के आओ, जिसकी ज़मीन होगी हम वापस कर देंगे, माल गनीमत में तकसीम नहीं फरमाया। तारीख़ में लिखा है कि हज़रत उमर के इस अमल की बुनियाद पर उसी वक्त 10,000 से ज़ायद लोगों ने कलमा पढ़ लिया। इस्लाम ऐसी खूबी वाला मज़हब है कि हम लेने का मिजाज दीन के लिबास में न बनाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ना। तो हज़रत साद कहने लगे कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अच्छा आधा मैं बेटी को दूँ और आधा वक़फ़ करूँ। हज़रत ने फरमाया ना, आधा भी नहीं। हज़रत ने फरमाया अच्छा मैं दो सुलुस बेटी को दूँ यानी दो तिहाई और एक सुलुस में वक़फ़ करूँ। तो हज़रत ने फरमाया ठीक है, लेकिन बस सुलुस व कसीर, ये भी ज़्यादा है। फरमाया ठीक है इतना कर दो, लेकिन ये भी ज़्यादा है। इससे उलेमा ने मसला निकाला कि वसीयत अगर करना है तो एक सुलुस की वसीयत होगी, लेकिन हज़रत ने इसको भी ये फरमाया था कि यह भी ज़्यादा है,
بہرحال اس سے مسئلہ ثابت ہوا کہ ایک ثلث میں مرنے والے کی وصیت نافذ ہوتی ہے. پھر اس کے بعد جو جملہ ہے وہ مجھے سنانا ہے کہ کتنی خوبصورت شریعت ہم کو دی. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنی اولاد کے لیے چھوڑ کر جاؤ یہ اچھا ہے بنسبت اس کے کہ سارا مال وقف کر کے چلے گئے اور تمہاری اولاد یتکففون الناس لوگوں کے سامنے بھیک مانگتی رہے، تمہاری اولاد لوگوں کے سامنے بھیک مانگتی رہے اور تم سارا وقف کر کے چلے گئے، اس کے بجائے اپنی اولاد کے لیے چھوڑ کر جاؤ. اور پھر حضرت نے فرمایا، یاد رکھو تمہاری بیوی کے منہ میں محبت سے لقمہ دینے پر بھی اللہ تمہیں ثواب عطا کرتا ہے، اور وہ ثواب بھی کوئی معمولی نہیں، صدقے کا ثواب عطا کرتا ہے. تو بہرحال یہ خوبصورت شریعت اللہ تعالیٰ نے ہم کو عطا فرمائی ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ شریف تشریف لائے تو مدینہ آنے کے بعد جو زمین آپ کو پسند آئی آپ نے ان بچوں کو پیسے دے دیے، جو قیمت تھی اس کے پیسے دے دیے. اور پیسے دینے کے بعد اس زمین کے اندر کچھ کھدے تھے، حضرت نے فرمایا اس کو بھر دو. کچھ مشرکین کی پرانی قبریں تھیں، 5-7 کچھ قبریں تھیں، حضرت نے فرمایا اس کو بھی ختم کر دو، اس کو بھی پاک دو. اور اس کے بعد زمین کو بھر دیا گیا، اور زمین کو بھرنے کے بعد اس میں کچھ کھجور کے درخت بھی تھے، حضرت نے فرمایا ان درختوں کو کاٹ لو، یہ مسجد کے ستون میں کام آ جائیں گے. تو ان درختوں کو کاٹ کر کے اپنے پاس رکھ لیا. اب جب مسجد کی تعمیر شروع ہوئی ہے تو روایتوں میں ہے کہ صحابہ کے پاس تو مزدور بھی نہیں تھے، غلام بھی نہیں تھے، غریب تھے، ابتدائی دور تھا مدینہ المنورہ کا، کچھ نہیں تھا. صحابہ خود ہی محنت کرتے جا رہے تھے، خود ہی جو ہے اینٹ اور ریت وغیرہ لاتے جا رہے تھے، اور اس میں خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی پتھر اٹھا کر کے لا رہے تھے، حضرت بھی کام کر رہے تھے. ایسے موقع پر حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو پتھر لے کر کے آ رہے تھے، حضرت نے فرمایا عمار وزن ہے پتھر کا، دو دو اٹھا رہے. فرمایا حضرت ایک میری طرف سے ایک آپ کی طرف سے، صحابہ بھی کیسے دے، ایک میری طرف سے اور ایک آپ کی طرف سے ہے. بہرحال مسجد پوری ہو گئی، لیکن وہ مسجد کچی مسجد تھی، اس کو پتھروں سے کچھ بنایا گیا، اوپر کھجوروں کے درخت کے پتوں سے اس کا چھت بنایا گیا، بارش میں پانی ٹپکتا تھا، حضرت کئی مرتبہ سجدے فرماتے تھے تو پیشانی پر کیچڑ لگ جاتا تھا، کچی مسجد تھی، نیچے ریت بچھا ہوا تھا، مٹی، اب دروازے بھی نہیں تھے. بخاری شریف میں ہیں کتے آتے جاتے تھے، مدینے میں کتے بہت تھے، تو مسجد نبوی سے کتے بھی گزرتے تھے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں غیر شادی شدہ تھا، مسجد نبوی میں سودا رہتا تھا، تو میں دیکھتا تھا کہ کتے بھی مسجد سے گزرتے تھے، البتہ میں بھگانے کی کوشش کرتا تھا تو دروازے تک نہیں تھے. لیکن حقیقت میں اقبال نے کہا اور بہت پیاری بات کہی کہ وہ مسجد اگرچہ کچی تھی لیکن نمازی اتنے پکے تھے کہ وہ اپنی دو دو رکعت سے اللہ سے مسئلے حل فرما لیا کرتے تھے. اور آج مسجدیں بڑی پکی ہیں لیکن نمازی اتنے کچے ہیں کہ ہم اپنی کئی نمازوں کے باوجود اپنی دو روتی اور دو بوتی کا مسئلہ اللہ سے حل نہیں کروا رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہماری نماز میں وہ وزن نہیں رہا، ہماری عبادت میں وہ ذوق نہیں رہا، ہمارا رجوع اللہ نہیں رہا، جو خشوع اور خضوع ہونا چاہیے وہ نہیں رہا، وہ ہماری توجہ اللہ کی طرف نہیں رہی. آپ دیکھیں ابھی تو نماز نہیں پڑھی، یوں سلام پھیرا، فوراً فون نکال کر کے دیکھیں، کیا یہ ہماری توجہ اللہ ہے؟ اس کا مطلب یہ نکلا کہ صرف نماز کا ایک عمل کرنے کے لیے فون کو سائڈ پر رکھا ہے، جہاں سلام پھیراتے فوراً فون کو اٹھا لیا کرتے ہیں. ابھی تو سلام کیا پھیرا کہ ہم فوراً ٹیکسٹ کرنے لگ جاتے ہیں، میسج کرنے لگ جاتے ہیں. حالانکہ علماء نے لکھا ہے کہ نماز کے بعد ایک تعلق اللہ سے جو ہوا کرتا ہے، اس میں دعا کریں تو اللہ دعاؤں کو قبول کرتا ہے، لیکن اسی وقت ہم اللہ سے کنیکشن کاٹ کر کے مخلوق کی طرف چلے جاتے ہیں اور فوراً مخلوق سے ہمارا ربط شروع کر دیتے ہیں. بھلا ہر وقت جس کا ذہن مخلوق کی طرف، دنیا کی طرف اور ہر وقت ان چیزوں کی طرف متوجہ رہتا ہوگا، وہاں اللہ کی رحمتوں کا نزول کہاں ہو سکتا ہے، اللہ تعالیٰ کی عنایتوں کا نزول کہاں ہو سکتا ہے. ہماری نمازوں میں ہمیں بہت خشوع کی ضرورت ہے، خضوع کی ضرورت ہے، توجہ اللہ کی ضرورت ہے.
रोने धोने की जरूरत है, इस्तग़फ़ार की जरूरत है, अल्लाह की मर्ज़ियात के मुताबिक ज़िंदगी बनाने की ज़रूरत है। बहरहाल जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो मस्जिद बनाई और हज़रत उसमें इमामत फरमाते थे, सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन उसी मस्जिद में नमाज पढ़ते थे। सिद्दीक़ अकबर के दौर में उसी मस्जिद को बरकरार रखा गया, कोई तरमीम नहीं हुई। हज़रत उमर के दौर में भी सिर्फ हज़रत उमर ने इतना किया कि मुसल्ली बन गए तो किबले की तरफ में दो सफ़े बढ़ा दी। जो हम सलाम पढ़ने के लिए जाते हैं ना, तो दो सफ़े आगे की तरफ बढ़ा दी। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ज़माना आया तो आपने मस्जिद नबवी को शहीद कर दिया मुकम्मल तौर पर, और फिर अपने जेब खास से, अपने पैसों से, ये नहीं कि कोई चंदा किया था, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने पैसों के ज़रिए से मस्जिद नबवी को बनाया और पक्के पत्थरों के ज़रिए से मस्जिद बनाई। और उसके अंदर बुखारी शरीफ में साज का लकड़ा इस्तेमाल किया, साज जिसको हम सागवान बोलते हैं, साग का लकड़ा, ये हज़रत उस्मान ने सबसे पहले इस्तेमाल किया मस्जिद नबवी के अंदर। और उसके साथ साथ कुछ मुनक्कश पत्थर इस्तेमाल फरमाए, और उस वक्त हज़रत उस्मान पर बड़ा शोर हुआ कि आपने असल मस्जिद नबवी को तोड़ दिया और ये मस्जिद नबवी बना दी। तो हज़रत उस्मान ने दो दलीलें दी, एक दलील तो ये दी कि मन बना लिल्लाह मस्जिदन बना अल्लाह लहू बैतन फिल जन्ना, जो दुनिया में अल्लाह का घर बनाता है अल्लाह जन्नत में उसको घर अता फरमाएंगे, तो मैं भी चाहता हूँ कि अल्लाह मुझे जन्नत में घर अता फरमाए, इसलिए मैं मेरे जेब से ये मस्जिद बना रहा हूँ। और ये तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक सुनाई। और अकली दलील ये दी कि भाई दौरे नबूवत में, दौरे अबू बकर में और दौरे उमर के अंदर लोग भी गरीब थे, मकान भी गरीब थे, इसलिए मस्जिद उसी शान से थी। अब चूंकि फतूहात बहुत हो गई, लोगों के पास माल बहुत आ गया और लोगों ने मकान बड़े आलीशान बना लिए हैं, तो मैं चाहता हूँ कि अल्लाह का घर हमारे मकानों से आलीशान आला हो, इसलिए मैंने मस्जिद को इस शक्ल में बनाया। इससे मालूम होता है कि आजकल हमारे मकान बड़े अच्छे बनते हैं, तो हमें मस्जिद भी इसी तरह बनाना चाहिए ताकि कल को कोई ये न कहें कि मकान में सुकून मिलता है मस्जिद में सुकून नहीं मिलता, इसलिए मस्जिद की इहानत न हो जाए, जिल्लती न हो जाए, इसके लिए मस्जिद को अच्छी बनाना चाहिए। ये हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के इस अमल से इस बात का पता चलता है। इस बात का भी पता चलता है कि तारीख में यह भी लिखा है कि हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब काबतुल्लाह जल गया था, यजीदियों ने जो शामी लश्कर को लेकर मदीने पर भी हमला किया और मक्के पर भी हमला किया, सन 63 का वाकया है ये, जिसको जंग हर्रा कहा जाता है, और ये बड़ी ख़तरनाक जंग थी जिसके अंदर यजीद ने मस्जिद नबवी को बंद कर दिया था और कई दिनों तक मस्जिद नबवी में नमाज नहीं हुई थी। और ऐसे मौके पर कई सहाबे किराम को शहीद किया था, सिर्फ सहाबा को शहीद नहीं किया बल्कि उससे बढ़कर मसला ये पेश आया था कि सहाबा की कई बेटियों को इन शामियों ने जिना के तरीक पर हामिला कर दिया था। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नाबीना साहबी है, बाहर निकले हैं तो किसी लाश पर पाँव पड़ गया, तो किसी शामी ने यूँ कहा कि तू कौन है, ये कहकर के थप्पड़ मारा, तो हज़रत जाबिर ने फरमाया ना सहाबी है रसूलिल्लाह, मैं नबी का सहाबी हूँ, कहा हम सहाबी को कुछ नहीं जानते। एक औरत के मकान में शामी लोग गए और कहा कि आके लिख जहाब सोना ला, उसने कहा कि तुमसे पहले कोई आया था वो लूट गया, अब मेरे पास कुछ नहीं है। उसके हाथ में मासूम सा बच्चा था उस औरत के हाथ में, उसको लिया और दीवार में मार दिया, सर के दो टुकड़े हो गए और मग्ज बाहर आ गया। माँ कहने लगी कि बेटा मेरे पास पैसा होता तो मैं तुझे बचा लेता। ये जुल्म की दास्तान है। तो ये जो मक्कतुल मदीनतुल मुनव्वरा, उसी मौके पर मक्कतुल मुकर्रमा में भी हमला हुआ और उस वक्त काबतुल्लाह को आग लग गई, चूँकि गिलाफ था और गिलाफ जला तो काबतुल्लाह को भी कुछ आग का असर हुआ। अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फिर उस काबा को मुनहदिम करके, गिरा करके, शहीद करके फिर नया काबा बनाया। और जब नया काबा बनाया अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, ये जो काबा जो शहीद किया गया था ये मुशरिकीन मक्का का बनाया हुआ था,
जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी शिरकत थी, जब हजरत को नबूवत नहीं मिली थी, नबूवत से पहले का वाकया है, और मुशरिकी ने मक्का ने बनाया था। यही जो है नबी के ज़माने में रहा, यही काबा जो मुशरिकीन का बनाया हुआ था, और हजरत ने उसी का तवाब भी फरमाया, और उसी में जो है आपने दो रकात नमाज भी पढ़ी। बल्कि हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि आयशा, ये तेरी कौम अभी अभी मुसलमान हुई है, मेरा जी चाहता था कि मैं इस काबा को तोड़कर उस पुराने काबा को बना लूँ जो सैयदना इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहि सलातु वस्सलाम का बनाया हुआ था, यानी हतीम को भी अंदर ले लिया जाए। ये मुशरिकीन मक्का ने हतीम को निकाल दिया है, जो बाइल का हिस्सा है वो मुशरिकीन मक्का ने निकाल दिया था, और वो भी निकाला क्यों था, इसलिए कि मुशरिकीन मक्का ने ये तय किया था कि हम काबा में एक पैसा भी हराम का इस्तेमाल नहीं करें। वो मुशरिक थे, लेकिन इतना एहतमाम एक मस्जिद के लिए उन्होंने किया। आज हम मोमिन होकर इतना एहतमाम नहीं करते हैं, आप अंदाज लगाएं कि कितना एहतमाम उन्होंने किया। तो पैसे कम पड़ गए तो हतीम का हिस्सा निकाल दिया। दो दरवाजे थे काबतुल्लाह के, एक जो अभी दाखिल होने का है, एक उसके सामने निकलने का था जो सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने रखा था, और इसी में नमाज होती थी। ये कोई पूरी मस्जिद नहीं थी जो चारों तरफ है, ये नहीं थी, यही असल काबा था, यही मस्जिद हराम है, यही असल है, तो इसी में नमाज पढ़ी जाती थी। तो दूसरा भी दरवाज़ा था, मुशरिकीन मक्का ने इसको बंद कर दिया, और बंद इसलिए किया और एक ही दरवाज़ा रखा कि हम अब जिसको चाहेंगे जाने देंगे और जिसको चाहेंगे नहीं जाने देंगे। और ज़मीन से लग करके काबतुल्ला था, इसको बुलंद कर दिया, जो अभी जो ऊंचा है ये इसको मुशरिकीन मक्का ने बुलंद किया था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमन्ना ये थी कि मैं इस काबा को फिर शहीद करके गिरा करके उस काबा को बना दूं जो सैयदना इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम का था, ताकि हतीम को भी अंदर में ले लिया जाए। फिर क्यों नहीं किया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मुझे इसमें एक हिकमत की बात सुनाना है। हजरत ने फरमाया, या आयशा लौला हिदसान कौम की, ये तेरी कौम अभी अभी मुसलमान हुई है फतेह मक्का के मौके पर, अगर मैं इस काबा को गिरा करके दूसरा उसकी जगह काबा बनाऊंगा तो तेरी कौम कहेगी कि हमें मुसलमान बनाकर हमारा काबा तोड़ दिया, तो इनका दिल टूट जाएगा। इनका दिल न टूटे इसलिए हजरत ने उसी काबा को बाकी रखा। इससे ये मालूम होता है कि हमारे किसी अमल की वजह से उम्मत में इख्तिलाफ पैदा होता हो तो उससे बचना चाहिए, बहुत एहतियात रखना चाहिए कि मेरे किसी अमल से उम्मत में इख्तलाफ पैदा ना हो जाए। इसलिए कि थोड़ा सा मसला बर्दाश्त कर लेना आसान है, लेकिन उम्मत का इख्तलाफ फितनों से ज़्यादा ख़तरनाक है। लेकिन आज हम इन मसाइल को समझ नहीं रहे, छोटे छोटे मसलों की बुनियाद पर उम्मत में बड़ा इख्तलाफ पैदा कर दिया करते हैं। तो बहरहाल हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी काबा का तवाफ़ फरमाया और उसी में दो रकात नमाज भी पढ़ी। हजरत दुनिया से तशरीफ़ ले गए, अबू बकर और उमर के ज़माने में, बल्कि उस्मान व अली के ज़माने में भी वही रहा। उसके बाद अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर के ज़माने में, जब उसका गिलाफ जल गया और जब काबतुल्लाह की दीवारें जो हैं उससे बहुत मार से उसे असर ले लिया और उस पर कुछ धब्बे वगैरह हो गए, तो अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर ने दोबारा काबतुल्लाह को बनाया और हतीम को अंदर ले लिया। नबी अलैहिस्सलाम की तमन्ना के मुताबिक दो दरवाजे और बिल्कुल नीचा कर दिया। लेकिन अब्दुल मलिक इब्ने मरवान जब बादशाह बनकर के आया और अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर को शहीद किया, हज्जाज इब्ने यूसुफ को मदीने का गवर्नर बनाया अब्दुल मलिक इब्ने मरवान ने, और हज्जाज ने जुल्म का पहाड़ शुरू किया, उसमें हज्जाज ने मक्के पर हमला किया और अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर की खिलाफत इमारत वो मक्कतुल मुकर्रमा में थी, तो अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शहीद किया और फांसी दे दी। उसके बाद अब अब्दुल मलिक काबिज़ हो गया मक्के के ऊपर भी, तो उसने दुश्मनी के अंदर काबतुल्लाह को तोड़ दिया और फिर काबतुल्लाह को उसी तर्ज पर बना दिया जो मुशरिकीन का था। ये जो इस वक्त काबा है ये अब्दुल मलिक इब्ने मरवान का बनाया हुआ काबतुल्लाह है, जो हतीम का हिस्सा उसने निकाल दिया था।
और काबतुल्लाह को फिर बुलंद कर दिया और फिर इसका एक दरवाज़ा किया और दूसरे दरवाजे को बंद कर दिया। हमारे हकीम अख्तर साहब रहमतुल्लाह अलैह यहाँ एक अजीब लतीफ़ा सुनाते थे कि भाई ज़ाहिरन तो यही मसला हुआ कि पैसे कब पर गए थे मुशरिकीन मक्का के पास, इसलिए इतना हिस्सा निकाल दिया, लेकिन फरमाया अल्लाह को यही मंजूर था कि काबतुल्लाह का थोड़ा हिस्सा बाहर रहे। क्यों? हकीम साहब यूँ फरमाते थे कि वीआईपी लोग तो असल काबा में जाते रहेंगे, उम्मत के गरीबों को काबा में जाने का मौका कब मिलेगा, तो अल्लाह ही ने इतना हिस्सा बाहर कर दिया ताकि गरीबों को भी काबा में नमाज पढ़ने का मौका मिलता रहे। इसलिए हम भी हकीम में चले जाते हैं और दो रकात नमाज पढ़ने का हमें भी मौका मिल जाता है। ये काबतुल्लाह ही में गोया के हमने नमाज पढ़ी है, जो हकीम में नमाज पढ़ रहा है वो गोया के काबतुल्लाह ही में नमाज पढ़ रहा है। तो बहरहाल ये काबतुल्लाह शरीफ की कुछ मुख्तसर सी तारीख है। मैंने इसको इसलिए जिक्र किया कि हम सब की ये जो मसाजिद हैं इन सब के असल बुनियाद जो हैं काबतुल्लाह है और हमारा रुख भी काबतुल्लाह ही की तरफ है। तो मेरे भाइयों हकीकत ये है कि मस्जिद जो है हमारा अहम शाइर में से है और हमें जगह जगह मसाजिद का निज़ाम कायम करना चाहिए, लेकिन हमारी मस्जिदों में सिर्फ नमाज ना हो बल्कि नमाज के साथ साथ जमात के मसाइल भी हो, मरकज़ के मसाइल भी हो और उसके साथ साथ तालीम भी हो और उसके साथ कुरान सीखना सिखाना भी हो, सिर्फ छोटे बच्चों को नहीं बड़ी उम्र वालों को भी बुला करके उनका भी कुरान सही किया जाए, उनको भी कुरान पढ़ाया जाए। हमारे बहुत सारे वो बड़ी उम्र के लोग हैं जिनका कुरान सही नहीं है और वो गलत कुरान पढ़ते हैं और इसी गलत कुरान की वजह से मानी बदल जाते हैं और मानी बदलने की वजह से बजाय सवाब के हमें गुनाह होता है। तो बड़ी उम्र के लोगों को भी हम सिर्फ कुरान सही करा दें ताकि हमारा कुरान सही हो जाए। तो हमारी मसाजिद जो है वो मस्जिद नबवी के नक्श कदम पर होनी चाहिए कि इसमें नमाजें भी हो, इसमें दावत का काम भी हो, इसमें अल्लाह अल्लाह भी हो, इसमें खानका भी हो, इसमें मदरसा भी हो, इसमें तालीम भी हो, सारी बातें हमारी मस्जिदों के अंदर होनी चाहिए। अल्लाह ताला जज़ाए खैर अता फरमाए। ये फारूक भाई ने जो यहाँ अपने वालिदैन के इसाले सवाब के लिए मस्जिद बनाई है बहुत अच्छी बात है। ये मस्जिद का सवाब जो है मैंने अभी रिवायत बताई, मन बना लिल्लाह मस्जिदन बना अल्लाह लहू बैतन फिल जन्ना अल्लाह ताला, लेकिन उसमें शर्त है इखलास के, इखलास के साथ बनाई जाए मस्जिद को। फिर उसके साथ साथ हाफिज इब्ने हजर अस्कलानी जो उलमा हैं वो आबी साहब के मकाम को जानते होंगे, आप कई ऑर्डिनरी आबी साहब न समझ लेना कि कहीं आबी साहब को ये बुखारी शरीफ के बहुत बड़े शारे हैं हाफिज इब्ने हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह, वो इस हदीस शरीफ पर एक सवाल करते हैं। सवाल ये करते हैं कि हर नेकी का बदला अल्लाह 10 गुना देता है और जब मस्जिद का सवाब देने का मसला आया तो मन बना लिल्लाह मस्जिदन बना अल्लाह लहू बैतन, तो एक घर का बदला एक ही घर देगा तो फिर 10 घर वो क्यों नहीं दे रहा है जन्नत के अंदर। हाफिज साहब रहमतुल्लाह अलैह इसका जवाब देते हैं, फरमाया अल्लाह ने ये कहा है कि मैं तुम्हें घर अता करूँगा, कितना बड़ा अता करूँगा वो तो नहीं कहा है, मालूम होता है कि मेरी मस्जिद 20x20 की होगी या 40x40 की होगी और अल्लाह हजारों बाय हजारों का घर अता फरमाएंगे। तो वो जो घर देने वाला है उसकी वसात जो है वो बहुत बड़ी होगी। फिर इसी के साथ मेरी मस्जिद जो मैंने बनाई है दुनिया के अंदर उसकी टाइल ज़्यादा से ज़्यादा 50 रुपये की होगी, 60 रुपये की होगी, 100 रुपये की होगी, अरे बहुत कोई खर्च कर देता है तो 1000 रुपये की होगी, 2000 रुपये की होगी, लेकिन अल्लाह जन्नत के अंदर जो नेमतें देने वाला है इस मकान के बदले में वो उसकी शान के मुताबिक देने वाला है। इसलिए फरमाया मस्जिद तेरी शान से बनी है और जन्नत का मकान मेरी शान से अता करूंगा। और जाहिर सी बात है कि तआला जल्ला शानहु जितने बड़े हैं उसकी शान भी इतनी ही बड़ी है, उसकी अता भी इतनी ही बड़ी है, उसकी रहमत भी इतनी ही बड़ी है, उसकी वसात भी इतनी ही बड़ी है। वो जो रिवायत में आया कि मैंने मेरी रहमत को 100 हिस्सों में तकसीम किया और एक रहमत दुनिया में उतारी जिस पर सारे लोग मोहब्बत कर रहे हैं और 99 रहमत मैंने आखिरत में रखी है, वहाँ हाफिज साहब रहमतुल्लाह अलैह ये फरमाते हैं कि अल्लाह की ज़ात लामहदूद है तो अल्लाह की सिफत रहमत 100 में महदूद कैसे हो गई, 100 में कैसे 100 में महदूद हो गई, 100 तो हद है ना,
तो हद कैसे हो गई। हबी साहब फरमाते हैं कि इंसान का दिमाग बहुत छोटा है, ये अल्लाह की बातों को समझ नहीं सकता था, इसलिए अपनी रहमत को समझाने के लिए और वसात के लिए 100 का आदत बयान कर दिया है, वरना यहाँ बताना ये है कि मेरी रहमत की कोई इंतहा नहीं है। तो बहरहाल मेरे भाइयों, मेरे कहने का मतलब ये है कि हम दुनिया में जितनी नेकी कर रहे हैं वो अपनी हैसियत से कर रहे हैं, अल्लाह अपनी हैसियत से अता फरमाएंगे। हदीस शरीफ में है कि किसी को एक कोरे के बराबर जगह मिल जाए, हदीस में है कोरा। अब ये कोरे के बराबर क्या मसला होता है, इसकी मिसाल यूँ समझ लो कि आप यहाँ नमाज पढ़ रहे हैं और आपको वुजू की ज़रूरत पेश आई तो आप बाहर जा रहे हैं, तो आप क्या करोगे, अपनी जगह रुमाल रख कर जाओगे। तो इस ज़माने के रुमाल की मिसाल है ना, सहाबा कोरा रखा करते थे, चूँकि वो ऊँट के साथ रहते थे, वो घोड़ों के साथ रहते थे, उनकी ये ज़िंदगी थी, इसलिए उनके पास कोरे हुआ करते थे। तो वो जब मस्जिद में आते थे तो अपनी जगह कोरा रखते थे। इसका मतलब ये निकला कि अल्लाह के नबी ये कहना चाहते हैं कि जन्नत में किसी को एक मुसल्ले के बराबर भी जगह मिल जाए तो ये दुनिया व माफिया से अफजल है, इसलिए कि ये दुनिया व माफिया आपको मिली हुई है लेकिन इसमें फना है, बिल्कुल फना ही फना है, और वो थोड़ी सी जगह भी अगर मिल जाए तो बका ही बका है। तो बाकी रहने वाली ये दुनिया के फ़ानी नेमतों से बहुत ही ज़्यादा अफजल है, इसलिए हमें आखिरत की कोशिश करना चाहिए, अपने माल को अपनी ज़िंदगी को अल्लाह की रज़ा के लिए लगाना चाहिए। अगर हमने बैंक ऑफ आखिरत में अपना जमा कराया है तो इंशाअल्लाह ताला ये अल्लाह ताला ज़ाया नहीं करेगा, बर्बाद नहीं करेगा, और बहुत कुछ बना करके वो अल्लाह अता करेगा। फ़मन ज़ुज़िया अनिल नार व उदख़िलल जन्ना फ़क़द फ़ाज़, जहन्नम से बचा लिए गए और जन्नत में दाखिल कर दिए गए। हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक रेशम का कपड़ा आया तो सहाबा उसके नरमी की वजह से बहुत मुलायम होता है ना, सहाबा यूँ बड़े ताज्जुब से देखने लगे कि बड़ा मुलायम है, बड़ा मुलायम है। हजरत ने फरमाया अरे तुम्हें इस पर ताज्जुब है, मेरा साथ जो अल्लाह के पास पहुँच गया है, साथ बिन मुआज़ रही अल्लाह तआला उनका इंतकाल हो गया, मेरा साथ जो पहुँच गया है अल्लाह ने उसको जो रेशम दिया है वो दुनिया के करोड़ों रेशम से अफजल है। तो जन्नत की नेमत जन्नत की नेमत है, और भाई दुनिया फना ही फना है, यहाँ बाकी किसी को रहना नहीं है। इंसान आता है दुनिया के अंदर, उसको यकीनन जाना है और जाएगा इस आलम के अंदर कि या तो वो मुस्तरीह बनकर जाएगा या मुस्तराह बनकर जाएगा। बुखारी शरीफ की रिवायत है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं मुस्तरीह बनकर जाओ, मुस्तराह बनकर न जाओ। सहाबा फरमाते क्या मतलब हजरत इसका, मुस्तरी और मुस्तरा हमारी समझ में तो नहीं आया। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो इंसान जिससे दुनिया दुखी है, जो लोगों को अजियत पहुंचाने वाला, माल के एतबार से, गालियों के एतबार से, बुराइयों के एतबार से, मुखबिरी के एतबार से, कभी पुलिस को मुखबिरी, इसको मुखबिरी, उसको मुखबिरी, दुनिया भर के मुसलमानों को परेशान कर रहा है, वो है मुस्तरा। क्या मतलब है उसका, यानी दुनिया उससे पना मांग रही है कि अच्छा हुआ मर गया। तो ऐसा इंसान जब मरता है तो उस पर मरते ही अल्लाह की लानत शुरू हो जाती है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं मुस्तराह बनकर न जाओ, मुस्तरीह बनकर जाओ। फरमाया हजरत मुस्तरी का क्या मतलब, फरमाया मुस्तरी का मतलब होता है कि तुम अच्छे काम करके गए, तुमसे लोग नाराज नहीं थे, तुमने अजियतें नहीं पहुंचाई थी, तकलीफें नहीं पहुंचाई थी, तो अब तुम जाते हैं ना तो अल्लाह ताला तुम्हें राहत अता फरमाएंगे, तुम मुस्तरी बनोगे, अल्लाह की तरफ से इनामात होंगे और लोगों की जबान तुम्हारे लिए गवाह होगी कि तुम अच्छे आदमी थे, तुम बेहतरीन आदमी थे। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मुस्तरीह बन करके जाओ, मुस्तराह बन करके न जाओ। अल्लाह ताला मुझे और आपको इन चीज़ों को बहुत समझने की तौफीक अता फरमाए, रब ताला इस मस्जिद को कबूल फरमाए और इनके वालिदैन के लिए सदक़े जारिया बनाए, रब ताला इसके बदले में आखिरत में इनको भी इनके वालिदैन को भी जन्नतुल फिरदौस में मकान अता फरमाए, और जिन जिन लोगों ने मस्जिद तामीर की या कर रहे
या करवाने की नीयत है, अल्लाह उन सब के इन मस्जिदों को भी कबूल फरमाए, और जहां मस्जिदें चंदों से बन रही है वहां जिसने जितना दिया होगा वो भी फिक्र न फरमाए। रिवायतों में है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी ने चिड़िया के घोंसले के बराबर अगर मस्जिद बना ली है तो अल्लाह के हबीब फरमाते उसको भी अल्लाह अपनी शान के मुताबिक मकान अता फरमाएंगे। अब चिड़िया का घोंसला, नमाज तो हम क्या पढ़ेंगे, मेरा हाथ भी नहीं जा सकता है उसमें, तो फिर हजरत ने ये मिसाल क्यों दी? इशारा किया इस बात की तरफ कि जिसने एक ईंट भी मस्जिद में दी होगी तो तूने तेरे शान से दी, अल्लाह अपनी शान से अता फरमाएंगे। ताला जो है वो उसका दरबार बड़ा वसी है, वो साथे बड़ी ज़बरदस्त है, तो जो जिस तरह पर जहाँ भी मस्जिदों में खर्च कर रहे हैं अल्लाह उन सबको जज़ाए खैर अता फरमाए। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिक या अरहम।